तो चलिए शुरू करते हैं। बेन यहाँ पर कितना क्लास का एग्जाम चल रहा है? एग्जाम चल रहा है। आप लोग कितना क्लास में सब? घर कहाँ पर है? ओ थैंक यू सो मच। छी छी सर्दी पकड़ा था ना, सर्दी का वो लग गया। छी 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 रुमाल दीजिए तो। रुमाल है, रुमाल पानी। पेपर ऊपर दो दो, ये पेपर दो दो। हाथ में लग गया। पेपर दो ना, पेपर। हाँ कुछ नहीं होगा, दो प्रोजेक्ट गया बाहर में हाथ। दो ना बैग, दो ना बैग, बैग कुछ तो होगा। बैग उठ तो दो, बैग उठ तो दो कुछ। मुझे सर्दी पकड़ा है तो कोई बात नहीं। ठीक है, अच्छा से लिखना है, एग्जाम सब है तो पास होना। आप हाथ मिलाएंगे, आप हाथ मिला लो। अच्छा से एग्जाम सब है, अच्छा से पढ़ना लिखना। वो है वो, मेरा नाक का है, नाक का, मेरा नाक का है। और चाहिए, और चाहिए। बेन ये रास्ते पेट्रोल पंप पहुंचता है ना? मैं बहुत दिन बाद आया तो रास्ते भूल गया। पेट्रोल पंप पहुंचता है ना? पेट्रोल पंप। ओ थैंक यू सो मच। मुझे सर्दी पकड़ा है, देख लेना हाथ में कुछ लगा है कि नहीं। छी नाक का है, नाक का। पेपर दे दो, बैग से पेपर निकाल दो पोंछने के लिए। कैसे पोंछो? इसके दो, झाड़ू से पोंछ दो तो बेन, झाड़ू से पोंछ दो, झाड़ू से। रास्ता में खड़ा हो और अरे प्रैंक कैसे? प्रैंक प्रैंक की प्रैंक हो रही दे दो ना रे चल नहीं। ओ कर दो झाड़ू, झाड़ू झाड़ू से हाथ से खाना हाथ दे बारे। ठीक है, जाओ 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 जाओ, पढ़ाई लिखा करो। কেন কি আমার মধ্যে কি আছে যে দেখে বুঝাই যাচ্ছে তোমাকে? কেন আমি এত হিরো নাকি? ये रास्ता कहाँ पहुँचता है? हेलो दीदी, ये रास्ता कहाँ पहुँचता है? आप लोग का क्या एग्जाम है आज? एग्जाम है कि एग्जाम नहीं है? चलो थैंक यू सो मच, कोई बात नहीं। छी छी वो दीदी, ये वो है नाक का मेरा। छी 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 भाई ये रास्ता कहाँ पहुँचता है? ये रास्ता ठीक है भाई। तीन लड़की को देखा, दो तीन लड़की को देखा उधर, आपसे भी सुंदर था उनको। देखा आपने? कोई बात नहीं, आप भी तो बहुत सुंदर हो। हाथ नहीं मिलाएंगे? हमको पता है आप लोग कभी कितना लोग क्या कर रहे हैं। जेल लगा, देखिए हाथ को जेल लगा दो। क्या है जेल है? तो क्या हो, जेल में लगा लो, आप खड़ा खड़ा हो जाएगा ना। आपको खुद ही लगा ना।